हाय। सो एज यू कैन सी कि मैं थोड़ा बीमार चल रहा हूँ क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है, इसीलिए। तो मैंने बस इसीलिए ये मतलब आपको बस दिखाने के लिए कि क्या क्या चेंजेस होते हैं बीमारियों में, एंड इट जस्ट सो अमेजिंग, लाइक लिटरली जस्ट सो अमेजिंग। सो फर्स्ट चेंजेस इज ऑफ कोर्स वॉइस. I mean, just look at my voice. It just so got deep. I mean, my voice was deep, but इतना deep नहीं था यार. I mean, it just got deeper, like literally just. And I'm not even trying to make my voice deep. No, अपने आप है. Like जब भी मैं कुछ भी बोल रहा हूँ, it's just attractive. Like yes. Why not? Like I'm feeling super amazing. I'm feeling so confident. And when you got the deep voice, I mean, everybody find it attractive. Everybody finds it cute. And why not? Why not? And second thing, your skin gets clear. Yeah. But I know my skin is not that clear. But अभी मेरे को ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, इसे तो जब ज़्यादा दिन होगा ना, और जब ज़्यादा दिन बीमार वाला होगा, सच में हो जाता है. क्योंकि मैं पहले भी बीमार होता था, तो यू नो माई स्किन वॉज लाइक अ बेबीज स्किन ब्रो, like a 6-year-old's baby skin. So it just makes your skin clear. Being sick is good. Because जो लोग अट्रैक्टिव समझते हैं कुछ चीज़ों को, वो तुम्हें दे देती है ये सिकनेस. जस्ट लाइक माई वॉइस. आई मीन, डोंट यू लाइक दिस वॉइस? लाइक सीरियसली, come on. You know you like it. I know you like it. And you also know that you like it. So, yeah, don't be thinking like, oh my god, this motherfucking cringy guy, why is he making fun of his illness, why is he making fun of his blah blah blah. But come on, we all know it, we all are good. मेरे पसीने भी छूट रहे हैं क्योंकि मुझे गर्मी में रहना है, क्योंकि अगर मैं पंखा चलाऊंगा तो और बीमार हो जाऊंगा. इसीलिए गर्मी में रहो और गर्म पानी पियो. एंड सीरियसली, गर्म पानी इज ऑल्सो आपकी स्किन को बहुत ही क्लियर करता है. सो डू ड्रिंक गर्म पानी रोज. और वैसे अब तो ठंड आ रही है तो पीना ही पड़ेगा. हाँ, और गर्म पानी पीने, ज़्यादा गर्म मत पीना, नहीं तो वो और भी ज़्यादा आपको डिहाइड्रेट कर देगा. आई मीन जस्ट ल्यूक वार्म वाटर, लाइक गुनगुना पानी. बस गुनगुना पानी से ऊपर मत बढ़ना, क्योंकि वो टेस्टलेस होता है. टेस्टलेस. और जब तुम बीमार होते तो तुम्हारी जबान भी फिसलने लग जाती है. जैसे कि मतलब मेरे को थोड़ा बहुत खांसी भी है, इसीलिए मेरी आवाज़ और भी ज़्यादा डीप हो गई है. अगर बस मेरे को बुखार होता तो ज़्यादा डीप नहीं होती बुखार में, लेकिन जब तुम्हें खांसी भी हो जाती है तो यू नो इट जस्ट गॉट सो डीपर. या that's all I wanted to inform you about. That's why I made this video. I hope guys, I do want to say I hope guys you find it a little informative. लेकिन वो कितना स्टूपिड वाला चीज़ होगा ना अगर ये मैं कहूँगा तो, क्योंकि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव तो थी ही नहीं. ये वीडियो इज़ लाइक फुल ऑफ रबिशनेस. सो या, आई होप आपको ये स्टूपिडिटी थोड़ी पसंद आई होगी, और नहीं भी आई होगी तो भी चलेगी. वी डोंट गिव अ फक. थैंक यू.